दोस्त यूट्यूब पे किसी कंटेंट यानी किसी को वीडियो लेकर हमको आप लोग को माने कैसे माने रोस्ट किया जाता है। तो आप माने न्यू चैनल खोले हैं और आप चाहते हैं कि हम किसी को रोस्ट करें तो रोस्ट कैसे किया जाता है दोस्त, तो चलिए हम अपना मोबाइल स्क्रीन पर बताते हैं। मगर बताने से पहले दोस्त लाइक और कमेंट करना नहीं भूलिएगा। तो दोस्त चलते हैं अपना स्क्रीन पे। दोस्त देख सकते हैं कि हम मोबाइल स्क्रीन पर आ चुके हैं। मोबाइल स्क्रीन पर आने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं जैसे हमको वीडियो पर मन किसी का वीडियो पर हमको रोस्ट करना है तो हम पहले सबसे पहले हम यूट्यूब पर जाएंगे। यूट्यूब पर जाने के बाद आ गए तो हमको मन किसी पर मन रोस्ट करना है तो जैसे देख सकते हैं कि हमको इस लड़की पर मैंने हमको रोस्ट करना है कि क्या क्या है क्या नहीं। पहले उसको हम पूरा गाना हम सुनेंगे बढ़िया से। तो गाना सुनने के बाद हम पूरा फुल से गाना सुन लेंगे। तो इसको हम पूरा माने जैसे साउंड को कम कर देंगे। साउंड कम करने के बाद यहाँ पर जो प्लस का चिन्ह है जो यहाँ तो हम क्लिक करेंगे। प्लस को चिन्ह क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं जैसे ग्रीन सर्चिंग है तो इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर कर दिए तो उसका पूरा कॉन्टैक्ट मैंने हमारे अति पे जैसे ईमेल पे अति चैनल पे आ चुका है। तो आने के बाद देखिए यहाँ पे जो डन है हम इसको हम क्लिक करेंगे डन पे। तो यहाँ पे देखिए प्रोसेस मैंने उठाने लगा जैसे प्रोसेस हो रहा है। होने के बाद बताते हैं कैसे क्या होगा। थोड़ा प्रोसेस में लगा हुआ है तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्त जैसे प्रोसेस हो गया। यहाँ पर प्रोसेस होने के बाद देखिए जैसे यहाँ पे जो तो पूरा क्लियर खाली हो गया। जैसे तो हमको जैसे फेस दिखाना था। देखिए जैसे हम अपना यहाँ फेस दिखा चुके हैं तो हमको इस पर रोस्ट करना है। तो देखिए हम चलिए बताते हैं कि कैसे रोस्ट होता है। तो हम अपना इसका साउंड मैंने ख़त्म कर दिए तो इसको मैंने मोबाइल में हमको मैंने जैसे बोलेंगे तो इसका मैंने साउंड नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो इसके बाद देखिए अरे क्या आँख दिखाकर डांस कर रही है, क्या लड़की का कमर है भाई, युवा एकदम एकदम अच्छी है। आप देखो एकदम क्या और क्या टांग फेंक रही है यार। देखिए जैसे हमको यहाँ हो गया हम रोस्ट कर चुके हैं। तो यहाँ जो आती है तो यहाँ रोस्ट हम कर चुके हैं। तो ये जो सिग्नेचर का चिन्ह है जो हम इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए तो मैंने अति हो गया जैसे रोस्ट कर यहाँ पे देखिए हम बता रहे हैं तो हो गया क्लियर। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पे हम बोल रहे हैं देखिए साउंड हो गया। तो हम यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। तो नेक्स्ट करने के बाद देखिए यहाँ पे जैसे हम रोस्ट किए हैं तो हम यहाँ पे जो क्लिक तो मैंने लिखेंगे जैसे रोस्ट वीडियो। जैसे फिर अपना जैसे टाइटल जो भी लगाना है जैसे डांस का था या रोस्ट में जैसे डांसिंग रोस्टिंग मैंने जैसे था हम यूट्यूब शॉर्ट्स लिख दिए। जैसे यूट्यूब शॉर्ट्स में कौन यहाँ पे फिर फनी भी लिख देते हैं। फनी भी लिख दिए यहाँ पे। तो यहाँ हम क्लिक कर चुके हैं। तो यहाँ पे हम पूरा बढ़िया से क्लिक मन कर दिए। तब आप देख सकते हैं कि कैसे रोस्ट होता है। तो दोस्त और भी वीडियोस मैंने जानकारी लेना हो तो दोस्त कमेंट करके बताइए, हम आपको ज़रूर अगले वीडियो में बताते हैं।